ये देखो मैं आपको एक बहुत बड़ा अच्छा चीज़ दिखाता हूँ, सर्दी खांसी का। वो खाली पेट में आप लोग पिएगा तो बहुत अच्छा चीज़ है, बहुत फ़ायदा है, खून के लिए भी बहुत फ़ायदा है। देखते रहिए, लेकर आइए। इसका नाम है, ये पत्ता का नाम है बसंत पत्ता। ये बहुत अच्छा चीज़ है खाली पेट में पीने के लिए। ये हम लोग कभी लेके जाएंगे, फिर बना के जूस बना के पियेंगे। अब तक देखते रहिए, मैं तोड़ रहा हूँ छोटा छोटा पत्ता को, डाली नहीं तोड़ूंगा। इसको अच्छा से धोऊंगा, ग्राइंडर में जूस बनाएंगे और पियेंगे। कैमरा बंद करो। ये देखो अच्छा तरह से धो रहा है पत्ता को। पत्ता का धो दिया, अभी इसको जूस बनाएंगे। बस सुबह सुबह खाली पेट में पी लेंगे। बंद करो तो। और ये देखो उसका मास्टर है पीछे जो घूम रहा है, जो बताया है जड़ी बूटी। अभी ग्राइंडर में डाल देंगे पीस के, फिर पीछे टाइम आपको दिखाता है। देखो ये अभी छान के अभी पियेंगे। अभी इसको छान रहे हैं और बसंत पत्ता को अभी पियेंगे। सांप को पहले पिलाएंगे, फिर बाद में हम लोग पियेंगे। फिर टेस्ट देखिए कैसा लग रहा है। और थोड़ा देना था पानी नहीं हो जाएगा। यही बीमार साहब है, इसी के लिए दवाया है जड़ी बूटी। हाँ, इसको बहुत खांसी आता है, रात में खूट खूट करता है, इसीलिए कुछ भी मत बनाओ रे पेंटर। ये देखो गुरु है ओ, बापी भाई का डॉक्टर, इसने बताया है ये पत्ता लेके आओ और ऐसे पिलाइए। ये देखना चाहिए ना, नीचे का दिख रहा है। हाँ, ये अभी हम लोग डाल रहे हैं अभी पीने के लिए। पहले बप्पी को पिलाएंगे। तो देखिए कैसा दिख रहा है, नीला नीला पूरा हरा हरा दिख रहा है। पहले अभी बप्पी पिएगा, उसको ज़्यादा खांसी आ रहा है। हाँ, तो उसके बाद भैंस पिएगा। हमको खांसी नहीं तो काय के लिए पिएंगे। धर्मेंद्र को दे दो। धर्मेंद्र ये लीजिए, टेस्टिंग कीजिए कैसा लग रहा है। तुम पी लो बाबा पहले। अभी मैं पीने जा रहा हूँ। अभी वो चेस कर रहा है, जय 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 शिव शंकर। बाबा बाबा बहुत गंदा तो मुँह किया यार इसने तो, गांड मारने का चक्कर।